हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग एंड वंस अगेन वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। सो एक बहुत बड़ा गुड न्यूज़ लेकर के आया हूँ आप लोगों के साथ। ओके, जितने भी लोगों का 18 जनवरी में एग्ज़ाम हुआ था एसएससी सीजीएल का। ओके, जो टाइपिंग टेस्ट था उसमें बहुत सारी ग्लिचेस हुआ था, तो इसी के कारण अभी अभी एक नोटिफिकेशन, ऑफिशियल नोटिफिकेशन एसएससी की तरफ से आया हुआ है। ओके, आप लोग देख सकते हो एसएससी का ऑफिशियल वेबसाइट में भी कि कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट फिर से दोबारा होगा। ओके, सेकेंड शिफ्ट जो कि 18 में जितने भी लोगों का ओके टाइपिंग टेस्ट में ग्लिचेस हुआ था। ओके, सबका 18 का कैंसिल हुआ है। वो टाइपिंग टेस्ट सिर्फ टाइपिंग टेस्ट होगा। वो कब होगा आपको ये जानना है। ओके, वो होगा 31 जनवरी में होगा। ओके, 1 बजे से 1 बजे के बाद होगा। ओके, वहाँ पे टाइम भी क्लियरली मेंशन्ड है, आफ्टर 1 PM बोल के। ओके, सो आप लोगों एडमिट कार्ड कब डाउनलोड कर सकते हो फिर से ये मैं बता देता हूँ कि 27 जनवरी तक टेंटेटिव डे है कि आप लोग वहाँ उस डेट से आप लोग एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो फिर से टाइपिंग के लिए। और ये सिर्फ 18th वालों लोगों के लिए है जो कि शिफ्ट 2 यानी कि कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट में थोड़ा प्रॉब्लम आने के कारण फिर से दोबारा चांस दिया गया है। तो आप लोगों अच्छे से फिर से दोबारा आप लोगों कोशिश कीजिए कि आप लोग एक बार अच्छे से टाइपिंग कीजिए। एंड आप सभी को बेस्ट विशेस कहते हुए वीडियो को लाइक कर दो, दोस्त लोग को शेयर कर दो। ओके, जितने भी लोगों को पता नहीं है उन लोगों को भी शेयर कर दो, आपके दोस्त लोग को, फ्रेंड्स को शेयर कर दो। सो इतना बोल के मैं ये छोटा सा वीडियो आप लोगों के साथ एक अपडेट लेकर आया था। तो दिस मच फॉर टुडे। सो थैंक यू सो मच वॉचिंग। गुड बाय एंड टेक केयर।